इंडिया के अंदर 6 करोड़ से ज़्यादा लोगों को सुनने में दिक्कत है, पर उनको पता भी नहीं होता क्योंकि उन्होंने कभी सुनवाई की जांच ही नहीं कराई। आज हम लोग सुनवाई की जांच यानी प्योटन ऑडियोमेट्री के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर ये होता क्या है और इससे हमको क्या जानकारी मिलती है। मैं डॉक्टर मुदित मिश्रा, नाक कान गला रोग विशेषज्ञ, आज आपको सुनवाई की जांच यानी ऑडियोमेट्री के बारे में जानकारी दूंगा। सुनवाई की जांच की ज़रूरत आखिर किनको होती है? अगर ये 5 कारण आपको मिल रहे हैं, तो आपको सुनवाई की जांच करानी चाहिए। पहली चीज़, अगर आपको सुनने में दिक्कत हो रही है, कन्वर्सेशन में प्रॉब्लम हो रही है। दूसरी चीज़, अगर आप कहीं पर क्राउडेड प्लेस में बैठे हैं, जहाँ 3-4 लोग बैठे हैं या साथ में कोई बैकग्राउंड नॉइज़ चल रहा है और आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही। थर्ड चीज़, आप फ़ोन पे बात कर रहे हैं, फ़ोन पे बात करते-करते आपको चीज़ें अंडरस्टैंड करने में दिक्कत लगती है। चौथी चीज़, जब आप टीवी देख रहे हैं, आपको टीवी का वॉल्यूम बढ़ाना पड़ रहा है, तब मतलब है कि आपको सुनने में दिक्कत हो रही है। पाँचवाँ कारण, अगर आपको कान में सीटी बजने की समस्या है, आपको चक्कर आने की समस्या है, तो आपको सुनवाई की जाँच करानी चाहिए। एक और बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, जिसका ध्यान हम लोग कई बार नहीं भी देते। अगर आपका बच्चा अगर आपके बच्चे के स्कूल से कंप्लेन आती है कि बच्चा सुनता नहीं है या फिर पढ़ाई में ध्यान नहीं दे पा रहा, तो हो सकता है बच्चे के अंदर भी सुनने में कमी हो और उस कंडीशन में सुनवाई की जांच करवानी चाहिए। टोन ऑडियोमेट्री होती क्या है? टोन ऑडियोमेट्री एक तरह की सुनवाई की जांच है। ये पेनलेस प्रोसीजर होता है, जहां पर एक हेडफोन, स्पेसिफिक तरह का हेडफोन ऑडियोलॉजिस्ट पेशेंट को पहनाता है और अलग अलग फ्रीक्वेंसी और अलग अलग इंटेंसिटी की नॉइस आपके कान में दी जाती है और आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि आप उनको सुन पा रहे हैं या नहीं सुन पा रहे हैं, जिसके आधार पर एक प्लॉट ड्रॉ करा जाता है जिसको ऑडियोग्राम बोलते हैं, जिसके बेसिस पर यह डिसाइड होता है कि आपको सुनने में दिक्कत है या नहीं, और अगर दिक्कत है तो कितनी दिक्कत है, जिसके हिसाब से इंटरवेंशन डिसाइड करा जाए। तो मैं अभी आपको अपने ऑडियोमेट्री रूम का एक छोटा सा ब्रीफ लुक भी देता हूँ, तथा ऑडियोमेट्री में हम लोग क्या करते हैं इसकी जानकारी हमारे जो ऑडियोलॉजिस्ट हैं वो आपको देंगे कि ऑडियोमेट्री में आखिर वो क्या चीज़ करते हैं और किस तरह से इंटरप्रिटेशन करते हैं। तो ये हम लोग का ऑडियोमेट्री रूम है। जैसा आप देख रहे हैं, ये एक साउंड प्रूफ रूम है जहाँ पर बाहर की आवाज़ें सारी काट दी जाती हैं, बाहर की आवाज़ें बिल्कुल नहीं महसूस होती। ये ऑडियोमीटर है, इस ऑडियोमीटर की हेल्प से ही सुनवाई की जांच होती है और इससे एक जो है ये हेडफोन आते हैं जो पेशेंट को पहनाए जाते हैं। रेड वाला जो है राइट कान में आता है, ब्लू वाला लेफ्ट कान में पहनाया जाता है और इसको पहनने के बाद में पेशेंट जो है हमको आइडेंटिफाई करके बताता है कि उसे आवाज़ आ रही है या नहीं आ रही। और एक और ये चीज़ है, ये बोन कंडक्शन चेक करने के लिए है। अब आगे की बात हम लोग अपने ऑडियोलॉजिस्ट से बात करेंगे, वो हमको थोड़ा सा जो ये ग्राफ बनते हैं उनके बारे में थोड़ा सा बता देंगे। ठीक है। जैसा कि अभी आपने एक ऑडियोलॉजी रूम देखा था, अब हम उसके बाद ये ऑडियोग्राम है कि पेशेंट का हमने एक टेस्ट किया था उसको एक्सप्लेन करेंगे कि कैसा दिखता है और उसमें क्या दिखना चाहिए बेसिकली। तो ये जो ग्राफ देख रहे हैं ये राइट ईयर का है और ये लेफ्ट ईयर का है। सो बेसिकली ये जो आप फ्रिक्वेंसीज या ये जो लाइन देख रहे हैं ये फ्रिक्वेंसीज होती हैं 250, 500, 1K, 2K, 4K। और ये जो है ये डेसिबल्स हैं, मतलब कि ये फ्रिक्वेंसीज हो गए और ये डेसिबल हो गए कि किस फ्रिक्वेंसी पे कितने डेसिबल का आप सुन रहे हैं। और ये ग्राफ है बेसिकली एक पेशेंट का हमने टेस्ट किया था, तो इस ग्राफ के ज़रिए मैं बताना चाहूँगा कि ये पेशेंट अलग अलग फ्रिक्वेंसीज पे अलग अलग डेसिबल पे सुन रहा है। लाइक 250 पे 25 सुन रहा है, 500 पे 45 सुन रहा है। इस तरीके से अलग अलग डेसिबल पे सुन रहा है, जैसे कि राइट में भी और लेफ्ट में। और ये SNSL कंपोनेंट के साथ दिख रहा है कि पेशेंट को सुनने की दिक्कत आ रही है नस की वजह से, नर्व की वजह से। अभी जो आप लोग को सुमेश ने दिखाया है उसको हम लोग ऑडियोग्राम बोलते हैं, जिसके आधार पर आपको एक्यूरेटली पता लग जाता है कि सुनने में कितनी क्या कमी आई थी। एक क्वेश्चन आता है कि गूगल के ऊपर भी कई सारी एप्लीकेशन पड़ी हुई हैं जिनकी हेल्प से आप घर पे भी सुनवाई की जांच कर सकते हैं। तो उन जांचों में ऑडियोमेट्री में क्या फ़र्क है? वहाँ पे फ़र्क एक यही आ जाता है कि जो हम लोग यहाँ पे जांच कर रहे हैं वो एक साउंड प्रूफ रूम के अंदर कर रहे हैं, जहाँ बाहर की आवाज़ें कट जा रही हैं। स्पेशलाइज्ड हेडफोन है जो आपको स्पेसिफिक टोन, स्पेसिफिक इंटेंसिटी के साथ दे रहे हैं, जहाँ पर आपको एक्यूरेटली पता लगता है कि सुनने में कमी है तो कितनी कमी है। जबकि आप घर पे जांच कर रहे हैं तो वहाँ पर कंट्रोल इन्वायरमेंट नहीं है, बाहर की आवाज़ें भी आ रही हैं, अंदर का शोर भी है, और आप नॉर्मल ईयरफोन यूज़ करके उसको चेक कर रहे हैं, तो वो आपको एक्यूरेट रिजल्ट नहीं देता। बस हाँ, ये आपको ये ज़रूर बता देता है, एक रेड फ्लैग साइन दे देता है कि आपको सुनने में कमी है। और अगर उसमें कुछ ऐसा आता है तो तुरंत सुनवाई की जांच कराएं, ऑडियोमेट्री करवाएं, जिससे आपको एक्यूरेट रिजल्ट पता लग सके और अर्ली इंटरवेंशन हो। तो मेन चीज़ वहाँ जो रहती है, जो हमको जाननी चाहिए, पहली चीज़
कि जो सुनवाई की जांच या ऑडियोमेट्री है, दैट इज ए पेनलेस प्रोसीजर। उसमें कोई दर्द वगैरह नहीं होता, आराम से हो सकती है और आपको एक्यूरेट रिजल्ट बताती हैं। इसके आधार पर जितनी जल्दी अगर आपको सुनने में कमी पता लगे और आप इंटरवेंशन लेंगे, उतना अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। इस अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे इस तरह की वीडियो मैं आप तक और पहुंचा सकूं। धन्यवाद।